Mastering auditions and networking unlocks opportunities in the performing arts. Hello, wonderful attendees. I'm your host, Dalvinder Kaur from Lovely Professional University. Get ready to dive into today's topic, that is mastering auditions and networking. Before we proceed further, allow me to introduce the experts of the day. Dr. Ajay Kumar, Assistant Professor, School of Liberal and Creative Arts, Theatre and Music, Lovely Professional University. With a rich background in theatre and TV, Dr. Sharma holds a PhD from Punjabi University, Patiala. His expertise spans across various roles, including working with the TV serials, advertisements, and theatre directors. So now I would like to introduce the alumni also in this webinar, Mr. Dheeraj Sharma. Leading artist in film industry with the 12 years of experience in theater, he has worked as an actor, director, acting coach, writer, and more. His short film Leader won the Dada Saheb Phalke National Award also. So now I would like to introduce Mr. Nitin Bharadwaj, third year student, BA Theatre, Lovely Professional University. He has auditioned in the Punjabi and Bollywood industries, receiving positive feedback and securing roles. So now I would like to introduce the admission nominee also in this webinar, Mr. Tushinder Preet Kaur, a distinguished professor at Lovely Professional University, Mittal School of Business. With over 15 years of academic experience, she holds a doctorate in economics, MPhil, and UGC NET qualifications. Dr. Kaur is also an author, served as a resource person for seminars and conferences. Before we proceed further in today's session, I would like to request everyone for any questions. You can write in the chat box or in the Q&A box, and same will be addressed for my side in the end of this webinar. And now I hand over the things to Dr. Ajay Kumar, and it would be an absolute delight to listen from him. Over to you, Dr. Ajay. Thank you, ma'am, for this gracious introduction. So today our session is about auditioning, because as we know, theater में जितने भी बच्चे जो जुड़ते हैं आज की डेट में, खासतौर से जो professional universities में आते हैं, जिस तरह से हमारी university है, वो बच्चे basically acting field में ही जाना चाहते हैं, वो TV में जाना चाहते हैं, वो serials में जाना चाह रहे हैं, वो फिल्मों में जाना चाह रहे हैं. जो भी हमारे स्टिल स्टूडेंट हैं, आप सभी का एक बार फिर से लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में मैं स्वागत करता हूं. धीरज, एम आई ऑडिबल? यस सर. हेलो. हाँ, तो मैं आपसे जानना चाहूंगा कि धीरज, आपकी जर्नी किस तरह से रही? खासतौर से मैं एक बार फिर से आपका अपनी फैमिली में स्वागत करता हूँ. खासतौर से आज आप जब हमसे बातचीत कर रहे हैं, तो यकीनन आपको डिपार्टमेंट की यादें आपके सामने से गुजर रही होंगी. तो मैं सबसे पहले जानना चाहूंगा कि आपका एलपीयू में किस तरह का एक्सपीरियंस रहा? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच सर फॉर इनवाइटिंग मी एज अ गेस्ट इन दिस वेबिनार. आई वुड लाइक टू थैंक यू, माय डिपार्टमेंट, माय सीनियर एंड एलपीयू यूनिवर्सिटी ऑफ कोर्स. सो थिएटर की जर्नी देखो अपने आप में वैसे ही खूबसूरत होती है. आप कहीं भी थिएटर करते हो तो आपकी जर्नी, यहाँ आप जिसके साथ थिएटर कर रहे हो, जो आपके आसपास के लोग हैं, जो आपके मेंटर्स हैं, जिनसे आप सीख रहे हो, जो एनवायरनमेंट आपको मिलता है, तो उससे आपको आपकी जो ग्रूमिंग होती है, आप जो एनरिच होते हो एज एन आर्टिस्ट और एज एन ह्यूमन बींग जो आप बनते हो, दैट्स अ फैंटेस्टिक जर्नी. और अगर बात करें एलपीयू की, तो एलपीयू में मैं 2018 से 20 दो साल बैच में था एम ए थिएटर. और एलपीयू की जर्नी बहुत प्यारी थी, बहुत बहुत फैंटेस्टिक जर्नी, बहुत ऐसे सुकून देने वाली, वन ऑफ द बेस्ट मोमेंट्स मेरी लाइफ के, जो मैंने जिसको मैं कह सकता हूँ कि हाँ, अभी तक की जर्नी में सबसे खूबसूरत मोमेंट्स कौन से, तो एलपीयू की जर्नी के मोमेंट्स. वेरी गुड, थैंक यू. तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आपको एज एन एक्टर, आपको क्या लगता है कि एलपीयू में जो आपने थिएटर में पढ़ाई की और सब चीजें की, एज एन एक्टर आप एलपीयू का किस तरह से कंट्रीब्यूशन आप लोग देख रहे हैं, कि किस तरह से आपको निखारने के लिए एलपीयू की जो एजुकेशन है, जो डिपार्टमेंट से आपने सीखा, उसे आप किस तरह से अपने बैकबोन समझ रहे हैं या किस रूप में आप देखते हैं? जी सर,
देखिए, जब भी हम थिएटर करना शुरू करते हैं, जैसा कि आपने बोला कि हर एक्टर यही ड्रीम करता है कि वो मुंबई जाके इंडस्ट्री में काम, थिएटर में हम थिएटर से शुरू जरूर करते हैं लेकिन थिएटर में रहना नहीं चाहते। ये थिएटर को हम एक मीडियम की तरह इस्तेमाल करते हैं ताकि हम सिनेमा में जाके काम कर सकें। तो बीइंग एन एमेच्योर थिएटर आर्टिस्ट, जब जब आप अपने ही गांव में, अपने ही शहर में, गली मोहल्लों में छोटे छोटे ग्रुप्स के साथ आप छोटे मोटे थिएटर शोज करते हैं, नुक्कड़ नाटक करते हैं, स्ट्रीट प्लेज करते हैं, तो आपको एक एक्सपोजर मिलता है एक्सप्रेस करने का, लेकिन आपको वो जो एक्टिंग की बारीकियां हैं जो सीख के आप अपने आप को एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट मानते हैं, वो जब तक आप उसको नहीं सीखते, जब तक आपको वो फॉर्मूला नहीं मिलता कि जहां से एक एमेच्योर आर्टिस्ट एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट बनता है, तब तक आपकी वो जर्नी अधूरी है। तो मेरी लाइफ में एलपीयू की जर्नी ऐसी रही है, मैंने जब ज्वाइन की थी एलपीयू 2018 में, तो मैं एक सवाल लेके आया था, क्योंकि हर आर्टिस्ट बीइंग एन आर्टिस्ट, आप क्या करते हो कि आप अच्छे जो आप जो ऑलरेडी सक्सेसफुल आर्टिस्ट हैं, आप उनके इंटरव्यूज देखते हो, डायरेक्टर्स के इंटरव्यू सुनते हो, तो वो आपको बताते हैं कि हाउ थिएटर इज हेल्पफुल। तो वहां पे बहुत ऐसी टेक्निकल टर्म्स यूज की जाती थी इंटरव्यूज में कि मेथड एक्टिंग, मेथड एक्टिंग, मेथड एक्टिंग, स्टैनिस्लावस्की, ग्रोटोवस्की, बेक, मेयर होल्ड। तो ये सब जब बातें होती थी तो मेथड एक्टिंग एक टर्म थी जो दिमाग में फिट हो गई थी कि मेथड एक्टिंग होती क्या है भाई, मतलब क्या है। तो जब मैं एलपीयू में आया था तो मेरे दिमाग में एक सवाल था कि भाई मेथड एक्टिंग क्या होती है, और जो जब मैं एलपीयू मैंने पास आउट किया तो मुझे उस सवाल का जवाब मिल गया था। आई आई गॉट दैट फॉर्मूला फॉर विच आई कैन यू नो आई कैन क्लेम माई सेल्फ बींग अ प्रोफेशनल आर्टिस्ट। सो एलपीयू की जर्नी बहुत प्यारी थी, जो एलपीयू से मैंने जो सीखा है शायद उसी की बदौलत आज मैं इंडस्ट्री में काम कर पा रहा हूँ। तो इट वॉज वेरी हेल्पफुल फॉर मी। अगर हम आपकी अचीवमेंट की बात करें, आप जहां हैं आज, आपका नाम है, आप अच्छा काम कर रहे हैं इंडस्ट्री में, और एक शुरुआती दौर, जैसे जस्ट आप जस्ट जैसे जस्ट पास आउट हुए हैं, उस टाइम हम कुछ सोच रहे होते हैं कि मुझे कहाँ जाना है, क्या मेरा रास्ता है, वन बाय वन, जी स्टेप बाय स्टेप, अगर आप अपने अचीवमेंट्स के साथ को साझा करना चाहें हमारी ऑडियंस के साथ कि फर्स्ट स्टेप क्या रहा, उसके बाद कहाँ आप पहुंचे, किस तरह का वो एक्सपीरियंस, मैं चाहूंगा कि आप हमारे ऑडियंस के साथ साझा करें। देखिए सर, मुझे लगता है कि हर आर्टिस्ट की अपनी एक जर्नी होती है सक्सेसफुल होना। देर इज नो फॉर्मूला इन दिस फील्ड कि आप इस तरीके से जाएंगे तो आप कामयाब हो जाएंगे, या एक कुछ पर्टिकुलर वे नहीं है सक्सेसफुल होने का, कि आपको हर चीज ट्राई करनी पड़ती है, आपको हर रास्ते पर चलना पड़ता है, तब आपको लगता है कि अच्छा ये करके देख लेते हैं शायद इससे कुछ होगा। तो जब मैं एलपीयू के लास्ट सेमेस्टर में था, आई स्टिल रिमेम्बर, तब लॉकडाउन लगा था और मैं बड़ा ऐसा चौड़ा होके कहता था अपने ग्रुप में कि यहाँ से पास आउट होते ही मैं निकल जाऊंगा मुंबई। जैसे आप मेरे पूरे बैच में, मतलब हर एक आर्टिस्ट का अपना फिक्स पैरामीटर था, किसी को टीचिंग में जाना था, किसी को थिएटर में जाना था, किसी को आगे फिल्म इंडस्ट्री में जाना था, किसी को आगे शादी करनी थी। तो सबका फिक्स था। तो वैसे ही मैं बहुत आई वॉज वेरी क्यूरियस कि मैं पास आउट होते ही मैं निकल जाऊंगा मुंबई। देन सडनली लॉकडाउन केम एंड वो 1.5 साल जो हमारा ऐसा बीता है घर पे बैठ के, तो यहाँ से जर्नी शुरू होती है कि वो थोड़ी सी निराशा थी कि भाई अब क्या होगा। और एज यू नो कि जब आप होते हैं 25-26 साल के, तो आपके अंदर एक एनर्जी होती है, और जैसे जैसे आपका उम्र बढ़ती जाती है तो एनर्जी ठंडी होती जाती है, वो आग थोड़ी सी कम होती जाती है। तो वो 1.5 साल हमने घर पे कैसे बिताया कि ये था कि हाँ कि मुंबई जा भी पाएंगे या नहीं। तो आफ्टर दैट कि सब सेकेंड लॉकडाउन खत्म हुआ तो उसके बाद मुंबई आए, तो यहाँ आके सबसे पहले मैंने शुरुआत की अपना मड आइलैंड में मैं रहता था इससे पहले, और मैंने शुरुआत की कि मैं सेट विजिट करता था, कि जो भी आसपास शूट हो रहे हैं उन सेट पे विजिट करता था, जाके देखता था शूट कैसे होते हैं, तो वहां लोगों से बात करता था कि मेरे लिए कुछ है तो मुझे बताओ। तो ऐसा था कि क्योंकि जो कास्टिंग का जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा एक ऐसा प्रोसेस है कि अंटिल और अनलेस मार्केट में आपके बारे में लोगों को पता नहीं है, दे नो यू अंटिल और अनलेस दे नो यू, वो आपका काम नहीं है। तो आप एक एक रैंडम इंसान जो घर से उठ के आया है, आते ही उसको कोई रजिस्टर नहीं करता है, आपको 1.5-2 साल 3 साल लगते हैं मार्केट में अपने आप को रजिस्टर करवाने के।
उसमें ऐसे सेट विजिट करता था। उसके बाद फिर मैंने धीरे धीरे कास्टिंग एजेंसीज में जाना शुरू किया, वहां मिलना शुरू किया। ओपन इंट्रोज होते थे कि जहाँ पे 400 400, 500 500, 600 600 लोग लाइनों में लगे हुए हैं, एक छोटा सा हॉल है, तो आप धक्के मुक्के करके अपने आप को तो कैसे कैसे एडजस्ट कर रहे हैं कि जैसे तैसे एक इंट्रो हो जाए। तो यहाँ से जर्नी शुरू हुई धीरे धीरे। उसके बाद कास्टिंग से थोड़े बहुत कॉल्स आने लगे, ऑडिशंस आने लगे, फिर ऑडिशंस बना के हम भेजने लगे। और उसके बाद मैंने कास्टिंग भी ज्वाइन किया था, और कास्टिंग डे में मैंने एक हॉलीवुड का प्रोजेक्ट कास्ट किया था। तरसेम सिंह की एक मूवी आ रही है डियर जस, तो उन्होंने अभी उस फिल्म ने अभी कनाडा टोरंटो नेशनल अवार्ड भी जीता है और कई फिल्म वेरी गुड। फेस्टिवल उन्होंने जीती है। यस, तो उसकी कास्टिंग में मैं था, मुंबई में मैं उसकी कास्टिंग कर रहा था। तो फिल्म में मुझे अब इस प्रोसेस के थ्रू, या ना कि आप ट्राई करते रहते हैं कि आप ये भी कर दे, इससे कुछ हो जाए, ये करके देखो इससे कुछ हो जाए। तो बस यही होता है कि कास्टिंग खुद करते करते कास्टिंग, क्या पता हमारा भी नंबर आ जाए, हमें भी कुछ रोल मिल जाए, तो वो ऐसा कुछ था। तो बस उस कास्टिंग के दौरान फिर मैं, मतलब जो बड़ी एक्ट्रेसेस हैं पंजाब की, तानिया मनिक कला है, वामिता गद्दी है, इन सब के ऑडिशंस किए मैंने। तो फिर थोड़ा सा लिंक बने, लोगों से बातचीत होने लगी, फिर ऑडिशंस एक दो क्रैक होने लगे धीरे धीरे। तो ये मेरी जर्नी थी। एक्चुअली मुझे जो लगता है ना कि जिस तरह से आपने कहा कि एक आग हमारे अंदर होनी चाहिए, एक झील होनी चाहिए काम को करने की, आगे बढ़ने की। और दूसरा, जी एक्टर का जो प्रोफेशन है, जो हमारे एज ए थिएटर आर्टिस्ट हैं या फिर मीडिया में आप काम कर रहे हैं, वेब सीरीज कर रहे हैं, उसके लिए ऑडिशन जो है वो सबसे मेन बात है। कि हमारा ऐसे नहीं है कि 9 to 5 की जॉब है, या टीचिंग यस प्रोफेशन है, या सेल्समैन की तरह। बेसिकली सेल्समैन के पास कोई प्रोडक्ट होता है कि उसे ये सेल करना है, लेकिन एज एन यस एक्टर भी आप सेल्समैन है, बट आपको अपना टैलेंट, आपको अपने आप को बेचना है मार्केट में। और उसका ऑफ कोर्स प्रोसेस यही है कि ऑडिशंस ही मस्ट है, कि आपको ऑडिशंस देते रहना है, देते रहना है, और नेगेटिव यस नहीं होना यस है चीजों से, खास तौर से क्योंकि जैसे आपने कहा जी कि जी लगभग 1.5 से 2 साल एक रजिस्टर करने में लगता है आपको। एक समय आता ऑफ है कोर्स जब आप मार्केट में आपका चेहरा दिखने लगता है, फिर आपको काम ऑटोमेटिकली आपको अप्रोच करता है, बट जी फर्स्ट जी आपको काम करना पड़ता है शुरुआती दौर में। और मैं उसे स्ट्रगल भी नहीं कहूंगा, क्योंकि कई लोग कहते हैं हम स्ट्रगल कर रहे हैं, नो, वो हमारा जॉब प्रोफाइल है, हमें वो जी काम करना है, उसे हमने चुना है कि हाँ। क्योंकि जी अगर हम जी उस पीरियड को, उस जॉब प्रोफाइल को एंजॉय नहीं कर रहे हैं, उस स्ट्रगल को एंजॉय नहीं कर रहे हैं, तो फिर हम अपनी सक्सेस को भी कहीं ना कहीं उस तरह से एंजॉय नहीं कर पाएंगे। खासतौर से जी पॉजिटिव सर एटीट्यूड के बिल्कुल साथ हमें नॉक करना है, डोर को नॉक करते रहना है कंटिन्यूटी में। जी जी दूसरा, मैं जी आपसे जी एक बात सर जानना चाहूंगा कि किस तरह से आप थिएटर ऑडिशन में और एक सिनेमा के ऑडिशन में क्या फर्क आप देखते हैं, एक करेक्टर के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से। जी, मतलब थिएटर एक्टिंग और सिनेमा की एक्टिंग एज एन हाँ, उसमें ऑफ ऑडिशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या डिफरेंस देखते हैं, क्योंकि आपने थिएटर भी किया है और अभी आप लाइमलाइन में भी काम कर रहे हैं, तो ऑडिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं जानना चाह रहा हूँ। देखिए सर, थिएटर के ऑडिशन में ऐसा होता है कि थिएटर का पैरामीटर कुछ खास होता नहीं। थिएटर में ये है कि अगर आप 4 फुट के हैं, अगर और आपको दिखाना है कि आप एक राजा हैं, ठीक है, तो वो थिएटर जो है वो पूरा डायरेक्टर का मीडियम है। वो डायरेक्टर आपको कास्ट कर सकता है, वो आपको ऐसी कॉस्ट्यूम देगा, वो आपको ऐसी जगह पे ब्लॉकिंग में प्लेस करेगा कि जहां पे आप 4 फुट के भी राजा दिखेंगे। क्योंकि रिसेंटली जैसे अभी मैंने शो बनाया, मैंने अभी 2 शोज बनाए थे, एक मैंने बनाया था अफसाना निगार मंटो के लाइफ पे, और एक मैंने जय विजय महाभारतम संस्कृत शो बनाया था। तो अभी थिएटर में क्या होता है ना कि थिएटर पूरा का पूरा डायरेक्टर का मीडियम है, तो आप कहीं भी किसी को भी प्लेस कर सकते हैं और उसको जस्टिफिकेशन दे सकते हैं। लेकिन जो जो उसके ऑडिशन में आप जैसे हो, आप अगर अच्छे एक्टर हो तो आपको हर रोल मिलेगा। लेकिन कैमरा के ऑडिशन में ये होता है कि अगर आपकी लुक जाएगी, कैमरा में सबसे पहले लुक मैटर करती है, थिएटर में एग्जैक्टली सबसे पहले एक्टिंग मैटर करती है कि आप एक्टर अच्छे हैं तो आपको हर रोल मिल जाएगा। आप पता चला है आप अपने थिएटर ग्रुप से पिछले 10 साल से लीड ही कर रहे हैं, ठीक है। कैमरा में ऐसा नहीं है, कैमरा में अगर आपका लुक जाता है तो आपको वो कैरेक्टर मिलेगा, आपका लुक नहीं जाता तो आपको वो कैरेक्टर नहीं मिलेगा। तो इसके लिए मुझे बेस्ट क्या लगता है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मैं खुद करता हूँ, मैं ये करता हूँ कि हर 4 6 महीने के बाद मैं अपने लुक चेंज करता हूँ और उसके अंदर मैं अपना फोटोशूट करता हूँ। तो उससे क्या हो जाता है कि मैं एक कोलाज बना लेता हूँ अपनी अलग अलग लुक्स का, और
और उसके बाद वो मैं कास्टिंग डायरेक्टर्स को अप्रोच करता हूँ, वो मैं भेजता हूँ, जिससे कि एक कोलाज में उनको 6 लुक 7 लुक 8 लुक मिल जाती है मेरी, जिसमें एक में मूछ है, एक में सिर्फ दाढ़ी है, एक में क्लीन शेव हूँ, एक में बाल छोटे हैं, एक में बाल बड़े हैं, तो ऐसा इस तरीके से। तो ये है थिएटर और सिनेमा में यही फर्क है कि ऑडिशनिंग में वो डायरेक्टर का मीडियम है, डायरेक्टर आपको कुछ भी बना सकता है, इसमें इट्स टोटली अपॉन योर लुक। एग्जैक्टली थिएटर में लार्जर देन लाइफ हमें करना होता है और हमारे पास बहुत सी चीजें होती हैं खेलने के लिए ना, लेकिन सिनेमा में कहते हैं कि कैमरा के सामने आप झूठ नहीं बोल सकते, वहां पर इम्प्रोवाइजेशन नहीं करेंगे आप। हाँ, थिएटर में आप कैमरा इम्प्रोवाइज वो करते हैं, एक्टिंग, थिएटर में आप एक्टिंग की इम्प्रोवाइज बात करते हैं। करते हैं, अपन एक्टिंग की बात करते हैं, तो थिएटर की एक्टिंग लाउड होती है क्योंकि हमें लास्ट रो तक जो बैठा है 2000 की ऑडियंस है, तो हमें सबको अपनी आवाज सुना नहीं था, एग्जैक्टली चाहे आपको वहां पर पहुंचाना। माइक माइक माइक्स लगे भी हुए हैं, लेकिन फिर भी हम इतने लाउड हो जाते हैं, खुल जाते हैं। इसलिए थिएटर बेस माना जाता है कि अगर आपने 10 किलोमीटर रनिंग की आपने डेली तैयारी की हुई है, तो कैमरा पे आपको माइनर करना होता है, कैमरा पे आपको सटल करना होता है, आपका इतना क्लोज लगा हुआ है। अब इस क्लोज में अगर आपने वो, अगर आपको गुस्सा दिखाना है और आपने ऐसे अपने नथुने फुलाए, अपना मुंह ऐसा किया, लाल कर लिया, तो वो बहुत गंदा दिखेगा, तो वो आपको सिर्फ अपनी आंखों से खेलना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा एग्जैक्टली फर्क है एक्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको बॉलीवुड का कैसा एक्सपीरियंस रहा काम करने का? देखिए सर, जो हम क्लासेस में सीखते हैं उससे बिल्कुल, मतलब ये कहेंगे कि उससे बिल्कुल अपोजिट होता है। अलग एक होता है लाइफ, नेचुरली, नो डाउट। एक सिक्योर सिक्योर एनवायरनमेंट में हम रहते हैं, जहाँ पे हमें बड़ा पेम्पर किया जाता है, कि हमें कैमरा पकड़ाया जाता है, कैमरा चलाना सिखाया जाता है, हमें ये बताया जाता है कि हाँ आप यहाँ से OPS लेंगे, यहाँ से POV लेंगे, यहाँ से टू शॉट लेंगे, यहाँ से इसका क्लोज लेंगे, मिड लेंगे, तो वो एक बड़ा सिक्योर एनवायरनमेंट। लेकिन जब आप इंडस्ट्री में जाते हो, तब आप वही है ना कि आप एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट है, यू यू हैव बीन पेड फॉर दैट वर्क। तो अगर जब आपको पैसा मिल रहा है, तब वो आपके साथ सॉफ्ट नहीं होंगे, वो आपको एक टाइम लिमिट देंगे कि आपको इस, मतलब टीवी सीरियल में खासतौर पर ये चीज होती है कि आपको पूरे दिन में 22 से 25 मिनट का एक फुटेज निकालना, तब उसमें आपका जो भी चंक है, तो आपके पास 3-4 टेक से ऊपर टाइम नहीं है कि आप 3-4 टेक से ऊपर ले सकते हैं। तो उसके बाद डायरेक्टर भी चिल्लाने लगता है कि हाँ भाई कैसे, उसके बाद उनका टोन चेंज हो जाता है, फिर वो गाली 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 गलत बोलता है, नेचुरली सोचो सीनियर को आदमी के देयर पकड़ लाए हो। यस, तो यही है, मेरा ये मानना है कि आप मुंबई आने से पहले अपने आप को तैयार कीजिए, अपने आप को ट्रेन कीजिए। मैं जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि मुझे पहले अपने आप पे कॉन्फिडेंस नहीं था मुंबई आने का, लवली में, लवली ज्वाइन करने से पहले, मैं इवन थिएटर ग्रुप्स में काम भी कर रहा था, रेपेट्री में भी काम कर रहा था, बट वो एक फॉर्मूला एक प्रोफेशनल आर्टिस्ट होने का वो नहीं था। लेकिन वो लवली की जर्नी ने, इन 2 सालों ने मुझे ये सिखा दिया कि आपको पढ़े लिखे भी होना पड़ेगा, आपको एजुकेटेड भी होना पड़ेगा, आपको टेक्निक्स का पता होना चाहिए, नहीं तो एग्जैक्टली एक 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 राह चलते आर्टिस्ट के बीच में, या आप किसी को भी बोलो गुस्सा करने के लिए, गुस्सा लोग सेम ही करेंगे, लेकिन आप 15 अलग सीन में 15 तरीके से गुस्सा कैसे कर सकते, तो ये आपकी टेक्निक है। तो इसीलिए ट्रेनिंग जरूरी है, और इसीलिए मैं आई एम थैंकफुल टू एमपीओ ऑलवेज एंड ऑलवेज आई विल बी। ऑडिशन प्रोसेस के बारे में आप धीरज क्या कहेंगे? जैसे हम डिपार्टमेंट में भी बच्चों के ऑडिशंस बनवाते हैं, उन्हें बोलते हैं किस तरह से ऑडिशंस आपको बनाना है, करेक्टर का बनाना है, सेल्फ इंट्रो का ऑडिशन बनाना है और वो सब चीजें। इसके अलावा क्या कुछ आप इसमें कुछ खास बात आप इसमें जोड़ना चाहेंगे कि उसका प्रोसेस क्या रहे, ताकि जो स्टूडेंट्स हमें सुन रहे हैं वो थोड़ा मोटिवेट हो सकें और उन्हें एक प्रोसेस एक दिखाई दे कि हाँ दिस इज द वे ऑफ ऑडिशन? देखिए, पहले जो ऑडिशंस होते थे वो ऐसे, जैसे पीछे मेरे व्हाइट वॉल है, तो एक प्लेन दीवार के सामने खड़े होके लोग ऑडिशन बना लेते, ठीक है, तो वो ऑडिशन 2D में बनता था, ठीक है, 2 डायमेंशंस में वो ऑडिशन बनता था। अब क्या होने लगा है ना कि अब ऑडिशन अगर आपको क्रैक करना है, तो उसका बेस्ट प्रोसेस ये है कि आप उस कैरेक्टर के जितना करीब जा सकते हैं, उतने आपके ज्यादा चांसेस हैं उस ऑडिशन को क्रैक करने। जैसे कि अब आपको एक ऑडिशन आया एक मछुआरे का, कि आप एक मछुआरे हैं और आप एक ऑडिशन आपको बना के भेज,
आप यू हैव टू फाइंड दैट रियल लोकेशन जहां पे आप जाके शूट कर सकते हैं ताकि वो एक 3D इफेक्ट मिले। आपको उस तरीके की कॉस्ट्यूम का अरेंजमेंट करना पड़ेगा, आपको अपने हेयर स्टाइल को, अपने बियर्ड को उस तरीके से एक एम्बियंस क्रिएट करना पड़ेगा आपको ताकि वो हेल्प करे आपके कहीं ना। यस ऑफ कोर्स। एग्जैक्टली। तो उससे क्या रहता है ना कि एक डायरेक्टर को एक पर्टिकुलर लुक मिल जाता है आपका, जिस लुक में वो देख रहा है। अब उसके बाद वो थोड़ा सा आगे पीछे कर सकता है, लेकिन अगर आपने उसको कुछ दिया ही नहीं, अगर आपने वो प्रॉपर लुक नहीं बनाया, अगर आपने लोकेशन पे शूट नहीं किया, एक दीवार के सामने शूट कर दिया, अगर आपने सिर्फ सामने फोन रख दिया, कैमरा रख दिया और उसके ऊपर शूट कर दिया, ठीक है, तो उससे क्या होता है कि उससे आप डायरेक्टर एक आइडिया नहीं ले पाता। इवन आप बेस्ट एक्टर है, इवन आप बहुत अच्छे एक्टर है, लेकिन डायरेक्टर को उस कैरेक्टर, डायरेक्टर तो कैरेक्टर को ढूंढ रहा है ना, तो उसको कैरेक्टर की लुक नहीं मिल रही। तो मेरे हिसाब से कि जब आप ऑडिशन बनाएं तो आपको उस कैरेक्टर के जितना करीब आप जा सकते हैं फिजिकली, दिखने के हिसाब से आप लोकेशन ऐसी चूज करें जो उसको ज्यादा से ज्यादा आपके कैरेक्टर को हेल्प करें, आपकी उस फ्रेम को ब्यूटीफाई करें। सो इन सब चीजों को के तालमेल से एक अच्छा ऑडिशन बनाया जा सकता है और डायरेक्टर को वो अच्छा भी लग सकता है, तो आप क्रैक कर सकते हैं। मतलब हम कह सकते हैं जिस तरह से नाट्य शास्त्र में चार अभिनय के प्रकार बताए हैं, आंगिक, वाचिक, सात्विक और आहार्य, इन सभी के सुमेल से ही हम एक अच्छा ऑडिशन बना सकते हैं। उसमें हम ये नहीं कह सकते कि नहीं एक एक्टिंग पार्ट रखना है, दूसरा नहीं रखना है, सभी को आपको उसमें शामिल करना पड़ेगा। हाँ, एक बात इसमें और मैं मेरे को आपसे। एक बात, जी हाँ जी हाँ बोलिए, क्या बोलिए। नहीं, इसमें मेरे को एक बात, जैसे हम इंटरव्यू सुनते हैं तो विक्की कौशल जब अपने स्ट्रगलिंग पीरियड में थे, सबने क्या ऑडिशन पीरियड्स में थे, तो विक्की कौशल बताते हैं कि मैं जब ऑडिशन की लाइंस में लगा होता था ना, तो मेरे पास एक बैग होता जिसमें ट्रिमर होता था मेरा, जिसमें कंघी होती थी, ठीक है, जिसमें एक दो कपड़े होते थे, शर्ट्स होती थी अलग अलग कलर की, ताकि वहां पे जाके जो मुझे स्क्रिप्ट मिले उस हिसाब से अगर मुझे अपनी बियर्ड को कम या ज्यादा करना है, कपड़ों को चेंज करना है, थोड़ा सा वेरी लुक गुड, वैसा कॉस्ट्यूम बनाना है। चेंज कर सकते हैं, लुक चेंज कर सकते हैं, वेरी गुड, जी वेरी जी गुड। जी तो इन ये सब चीजें सच में हेल्प करती हैं एक कैरेक्टर को कैरेक्टर दिखने में। तो क्या कुछ आपको लगता है कुछ मार्केटिंग स्ट्रेटेजी भी होनी चाहिए? जैसे एक तो अभी आपने बता दिया विक्की कौशल का एग्जांपल कि वो भी कहीं ना कहीं मार्केटिंग स्ट्रेटेजी ही है कि वो इस तरह से सब कुछ तामझाम लेकर चल रहे हैं कि कुछ भी चेंज जी करना पड़े तो ऑन द स्पॉट वो चेंज कर सकें। उसके अलावा कोई जी आपका अपना एक्सपीरियंस या कोई बात आप उसमें ऐड ऑन करना चाहें कि इस तरह से कुछ मार्केटिंग स्ट्रेटेजी पर एक एक्टर को भी काम करना चाहिए? देखिए, मार्केटिंग का मोटिव ही यही है कि सबसे पहले कि हमें दिखना है कि लोग आपको रजिस्टर करें। अब उसके तरीके, मतलब ऐसा है कि वो दो तरीके से मार्केटिंग होती है, एक पॉजिटिव मार्केटिंग होती है, एक नेगेटिव मार्केटिंग होती है। पॉजिटिव में क्या है कि आप उन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं जिससे आप दिखें लेकिन लोग आपको अच्छे वे में देखें। एक मार्केटिंग ऐसी होती है, आप कुछ ऐसी हरकतें करते हैं कि लोग आपको नोटिस तो करते हैं लेकिन उनको नोटिस हो जाएगा कि भाई ये एक बंदा है, लेकिन वो आपको रजिस्टर नहीं कर पाते कि भाई ये अच्छा एक्टर है या नहीं। तो सबसे पहले अगर जब आपको, अगर जैसे कि आप इतने कैपेबल हैं कि आप अतरंगी हरकतें कर सकते हैं, तो ये भी मार्केटिंग का तरीका है। आप रील्स बना सकते हैं, लोग रोड पे नाच रहे हैं, लोग रीलें बना रहे हैं, ठीक है, ये भी एक मार्केटिंग है और वो अच्छे इन्फ्लुएंसर्स भी हैं, उनके फॉलोअर्स भी हैं और उनको काम भी मिलता है, तो ये भी एक तरीका है। और दूसरा तरीका ये है कि आप, बॉलीवुड में क्या है, लोबीज सिस्टम है कि हर डायरेक्टर की, बड़े एक्टर्स की, कास्टिंग डायरेक्टर की लोबीज है। और जैसे मैं जब नया नया आया था तो मुझे WTF करके यहाँ पे एक कैफे है जहाँ पे कास्टिंग डायरेक्टर्स आते हैं। तो अब मार्केटिंग का एक ये भी तरीका है कि आप उन कैफेज में जाएं जहाँ पे आपको कास्टिंग डायरेक्टर मिल सकते हैं, तो आप अच्छे कपड़े पहनिए, उन पार्टीज को अटेंड कीजिए, उन कैफेज में जाइए, उन क्लब्स में जाइए जहाँ पे आपको वो लोग दिख सकते हैं, उनके बाद उनसे हाय हेलो कीजिए, पर्सनल कॉन्टेक्ट बनाइए, ये भी मार्केटिंग का एक तरीका। और उसके अलावा आप एक काम कर सकते हैं कि आप अपना इंट्रो बनाइए, हर मतलब महीने में 2 बार, 15 दिन के बाद अपना एक रीसेंट लुक में इंट्रो बनाइए, इंट्रो का लिंक बनाइए यूट्यूब पर और जितने भी कास्टिंग डायरेक्टर है सबको भेजते रहिए, तो जिससे हर 15 दिन के बाद आपको लोग रिमाइंड करते रहेंगे कि हाँ भाई ये भी एक आर्टिस्ट है, ये भी एक तरीका है।
बाकी आप यहाँ पे अलग अलग जगहें हैं, लोग जहाँ पे मिलते हैं आपको पता होता है कि यहाँ मुंबई में यहाँ पे ये बंदा है, शाम को यहाँ चाय पीता है, ठीक है, तो क्या मुकेश कोई छाबड़ा। खास ऑडिशन के लिए भी कुछ इस तरह की जगह है, कुछ प्लेसेस हैं कि हाँ वहां पर ऑडिशन चलते ही रहते हैं मुंबई में, या वहां ज्यादा अप्रोच करना चाहिए, इस तरह के कुछ आइडेंटिफाई स्पेसिफिक कुछ एरियाज भी हैं? जी, मुंबई में आरामनगर करके एक जगह है जो कि वर्सोवा में है, ठीक है। तो आरामनगर के दो पार्ट हैं, पार्ट 1 और पार्ट 2। तो आप आएंगे वर्सोवा, आएंगे आरामनगर, पूछेंगे किसी से, कोई भी बता देगा, और सभी आर्टिस्ट ऑलमोस्ट वर्सोवा मडाईलैंड इसके आसपास ही रहते हैं, 4 मंगलो 7 मंगलो। तो आरामनगर जो बेस्ट प्लेस है, जहाँ पे बॉलीवुड के बड़े डायरेक्टर बैठते हैं, जैसे कि मुकेश छाबड़ा का ऑफिस वही है, कास्टिंग भी का ऑफिस वही है, एंटी कास्टिंग का नहीं है, ईशान एंड शुभम वही है, कशिश अरोड़ा वही है, और अपना रश्मि शर्मा का ऑफिस वही है, पराग मेहता जिन्होंने गदर 2 की अभी कास्टिंग की है उनका ऑफिस भी वही है। तो सभी बड़े ऑफिसेज आपको आरामनगर में मिल जाएंगे, आप आइए विजिट कीजिए, आपको धीरे धीरे आपको पता चलता जाएगा। नितिन हमारे साथ हैं, मैं नितिन से बात करना चाहूंगा। नितिन आप सुन रहे हैं मेरी बात? यस सर, गुड मॉर्निंग सर, कैसे हैं आप? वेरी गुड मॉर्निंग, मैं अच्छा हूँ, मैं अच्छा हूँ, आप कैसे हैं? बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह। मैं नाइस टू सी यू वंस अगेन। मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि आप अपना अनुभव साझा करें हमारे दर्शकों के साथ, ऑडिशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या कहना चाहते हैं, किस तरह के चैलेंजेस रहते हैं और वो सब चीजें। चैलेंजेस, ऑडिशन से पहले अपना क्राफ्ट मजबूत करना चाहिए, मुझे जैसा लगता है। ऑडिशन तक जाने से पहले सबसे पहले अपनी एक्टिंग पे काम करें, जो आपकी एक बेसिक नीड है, जो आपको कन्विक्शन देगी। उसके बाद आप जब अपना जब आपको इंस्टिंक्ट हो कि हाँ अब मैं ऑडिशन के काबिल हूँ, तो अप्लाई फॉर इट। और जैसे मेरा तो जो एक्सपीरियंस था, मैं सोशल मीडिया पे काफ़ी था, कंटेंट भी बनाता था, डांस वीडियोस भी बनाता था, तो उसके थ्रू मेरे को कास्टिंग बेस से खुद ही अप्रोच कर लिया था। लव सेक्स और धोखा 2 के लिए, सेकंड लीड के लिए 1.5 महीना बाद चली थी, ऑलमोस्ट लॉक हो गया था, बट फॉर सम रीजंस, मे बी आई डोंट नो, ऊपर दिस इज द वाला जो भी प्रोसेस करता है। एक्चुअली, यू नो। तो या आप प्रोफेशनल वर्क जब कर रहे हैं और एक सोशल मीडिया पर अपने इन्फ्लुएंसर्स के लिए कुछ वीडियो जो डालते हैं, दोनों में किस तरह से आप डिफरेंस करते हैं? नहीं सर, पूरा अलग सिस्टम है, वो तो एक मार्केटिंग है। सोशल मीडिया तो अगर ना हो तो खुशी है कि सिर्फ हमें अपना रियल टैलेंट सामने से सामने दिखाने को मिल जाएगा, बट आजकल भीड़ ज्यादा हो गई है, तो सोशल मीडिया वाले, मतलब जो प्रोड्यूसर को ज्यादा पैसा कमा के दे सकता है, लोग उसी के पास जाएंगे, उसी आर्टिस्ट के पास जाएंगे। जैसे इन्फ्लुएंसर्स आज की डेट में, उनको काफी अच्छा मार्केटिंग है, उनकी अप्रोच है, व्यूज अच्छे आ जाते हैं, जो कि एक प्रोड्यूसर का हक भी बनता है कि हाँ अगर मैं पैसा लगा रहा हूँ तो मुझे पैसा मिले, जो कि सही है, हर एक पर्सपेक्टिव से सही है सब कुछ। और जैसे मैंने काफी ऑडिशंस दिए, मैंने जितने भी ऑडिशंस दिए सभी कास्टिंग के थ्रू ही दिए, और हर जगह लगभग दे दिया। और एक एक्सपीरियंस मेरा नया है कि मैंने एक फीचर फिल्म में दिया था ऑडिशन फेब्रुअरी में, और वो 1 महीने बाद शॉर्टलिस्ट हुआ। उसके 2 महीने बाद, वो ना डिले चल रहा था प्रोजेक्ट, तो 2 महीने बाद पता लगा कि मैं सिलेक्ट हो गया हूँ। फिर डायरेक्टर्स मीट हुई, डायरेक्टर ने बोला यस यू गॉट लॉक्ड एज अ मेन लीड कैरेक्टर इन फीचर फिल्म। फिर एट द एंड आके जब शूट स्टार्ट होने की बारी आई, तो मुझे रिप्लेस कर दिया गया मेन लीड से, और आउट ऑफ मूवी। सो बहुत सी चीजें होंगी आपको। एनपीयू में रहते हुए आपने कितने ऑडिशन दिए, मैं ये जानना चाहता हूँ कि यूनिवर्सिटी में रहते हुए आपने ऑडिशंस दिए और फिर आपको काम मिला और वो सब चीजें मैं जानना चाह रहा हूँ, ताकि हमारे दर्शक उस चीज से मुखातिब हों कि आप साथ साथ भी रहकर। एलपीयू से, एलपीयू में रह के तो मतलब ऐसे मैं बोल तो नहीं सकता कि मैंने कितने दिए, काफी दिए, काफी दिए, बहुत, इतने दिए कि नहीं याद है सही में कि कितने दिए मैंने। अप्रोच भी होते थे और खुद देने भी जाता था, मैं एलपीयू से, एलपीयू में रहकर भी चंडीगढ़ ऑडिशन देने जाता था। मैंने एक, हालांकि एक प्रोजेक्ट भी स्टार्ट हो गया था मेरा वेब सीरीज का प्राइम अमेजोन के लिए, तो उसका शूट भी हुआ था और वो शूट भी बहुत अच्छा हुआ, पर वो प्रोडक्शन बंद हो गया। तो ये चीजें होती रहेंगी, और ये प्रोसेस है आपको एक अच्छा बिल्डअप देने के लिए। ऊपर वाला जो भी करता है आपके भले के लिए करता है, तो
इज मेकिंग यू स्ट्रांग. आपने जो जो डिपार्टमेंट से आपने सीखा नितिन, थिएटर करते हुए जो आपने एजुकेशन ली यहाँ से, उसको आप किस तरह से मतलब समझते हैं कि हाँ वो आपको एनहांस करने में किस तरह से वो हेल्पफुल रही है? सर एलपीयू अगर मैं आता नहीं तो मैं जितने भी ऑडिशन दे पाया हूँ या जो भी दो चार क्रैक कर पाया हूँ मैं वो भी नहीं कर पाता. एलपीयू मैं सभी को बोलता हूँ एक्चुअली, और ये लिटरली कोई मक्खन वाली बात नहीं है, मैं अंदर बाहर भी होता हूँ तो मैं यही बोलता हूँ भाई अगर तुम्हें पढ़ना है तो एलपीयू चले जाओ, वैसे टीचर तुम्हें कहीं और नहीं मिलेंगे लिटरली. और मुझे मुझे बहुत अच्छी गाइडेंस मिली है, मैं रोज मतलब अदा करता हूँ कि थैंक यू कि मेरे को ऐसी गाइडेंस मिली है. एलपीयू एलपीयू इज लाइक वेरी पावरफुल. और कोई आप अपना ट्रेनिंग कोई और आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहेंगे नितिन, जी सर एक ऑडिशन पॉइंट ऑफ व्यू से, जो इन फ्यूचर जो कुछ और आर्टिस्ट को आना चाह रहे हैं उनके मोटिवेशन के लिए कोई बात आप कहना चाहें? बिल्कुल बिल्कुल. खासतौर से अरे ये एक आइए बड़ी अच्छी जरूर बात आइए आपने कही, आपने अपना अच्छी बात कही. जी बोलिए, आप बोलिए. अपना क्राफ्ट, अपने क्राफ्ट पे काम करिए. क्राफ्ट पे इन द सेंस हमारे टीचर इतने अच्छे हैं कि आपको खीर बना के खिला देंगे, तो उनके साथ जुड़े रहिए. वो जो समझाते हैं उनसे अच्छे से समझिए, सीखने की क्षमता रखिए, बोलने से पहले सीखने की क्षमता रखिए तो आप सीख जाएंगे. जैसे काफी क्लिप्स आपने भी देखे होंगे कि एक्टिंग सीखी नहीं जाती, इस मतलब एग्जैक्टली सिखाई नहीं जाती, एक्टिंग सीखी सिखाई जाती नहीं है. जा सकती, सीखी जा सकती है. एग्जैक्टली, यू आर तो एब्सोल्युट वो राइट. ही है, यही प्रोसेस है. और आपको अच्छे से रहना है, आपका बिहेवियर अच्छा होना चाहिए. एक जेन्युइन बंदा ही अपने मुकाम को काबिल कर मतलब हासिल कर पाता है. तो जेन्युइन रहना बहुत जरूरी है. आपको एक अच्छा एक्टर बनने से पहले अच्छा इंसान बनना बहुत जरूरी है. एक कामनेस होनी बहुत जरूरी है, ठहराव होना जरूरी है. और अपना जो भी मतलब आने वाले हमारे बच्चे हैं जो भी फर्स्ट सेकंड ईयर के थर्ड ईयर के, तो उनको यही है कि अपने अच्छे से क्राफ्ट मजबूत करके आए, यहाँ पे आने से पहले काबिल बने, फिर आपको ये खुद ही अप्रोच करेंगे. अब मैं मेरे को बहुत खुद ही अप्रोच होता है, मेरे को तो समटाइम्स ऐसा होता है कि रूम से बाहर निकलने की जरूरत नहीं पड़ती, हाल क्योंकि ऑडिशंस घर बैठे आ जाते हैं, कॉन्टेक्ट बन चुका है वैसा. और मेरे ऑडिशंस काफी आपके जब आप यहाँ पे आते हो ना सर्कल में, तो आपके नंबर काफी घूमते हैं कास्टिंग डायरेक्टर्स पे हर जगह, तो आपके कॉन्टेक्ट अपने आप बन जाते हैं. जब आप घर से निकलना भी जरूरी है, पूरी दौड़ना भी जरूरी है, हर एक चीज जरूरी है, पूरा मतलब अब अगर आप कुछ कर रहे हो ना तो पूरे तरीके से कर दो, गो ऑल द वे अप. सो या दिस गुड, इज थैंक यू, एंड थैंक यू नितिन, थैंक यू धीरज. मैं दलविंदर मैम से बात करना चाहूंगा कि वो कुछ और कार्यक्रम को आगे बढ़ाएं. दलविंदर मैम, ओवर टू यू. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू डॉक्टर अजय कुमार, मिस्टर नितिन भारद्वाज एंड मिस्टर धीरज. सो इट वॉज वंडरफुल वॉचिंग यू टॉकिंग ऑन थिएटर एंड म्यूजिक इन डेप्थ. सबने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किया. मिस्टर नितिन ने काफ़ी अच्छा बताया थिएटर एंड म्यूजिक के बारे में, एंड मिस्टर धीरज ने भी अपने एक्सपीरियंस शेयर किया. थैंक यू सो मच वंस अगेन. सो नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट मिस्टर डॉक्टर तुशिंदर प्रीत कौर टू बी ऑन द स्क्रीन. डॉक्टर तुशिंदर प्रीत, ओवर टू यू. Thank you so much. Madam Dalwinder, just let me know, is my screen visible to you? Yes, your screen is visible. You can continue. Thank you so much. Very good morning to all. Good morning, Nitin. Hope you are fine. It was good to see you on the screen. And yes, good morning, definitely, ma'am. Good morning. Definitely, जीतने का सीखने का जज्बा हो तो जीत हम खुद ही जाते हैं और ऑप्शंस तो मिल ही जाती हैं. तो जी नमस्कार धीरज जी, आप हमारे इल्यूमिनाई हैं एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. हाँ जी डॉक्टर अजय, गुड मॉर्निंग टू यू एज वेल जी. तो आई विल इनिशिएट विद ऑल द एक्रेडिटेशंस, द अप्रूवल्स, आई विल मूव ऑन टू व्हाट अपॉर्चुनिटीज एंड द एक्सपोजर द यूनिवर्सिटी प्रोवाइड्स टू द स्टूडेंट्स. सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज अ पर्सन शुड बी अवेयर ऑफ कि मैं जिस ऑर्गेनाइजेशन में जा रहा हूँ मुझे वहाँ क्या एक्सपोजर मिलेगा अपार्ट फ्रॉम द एकेडमिक्स, अपार्ट फ्रॉम द प्लेसमेंट, उसके अलावा क्या क्या मेरे पास और ऑप्शन हैं. All right, so university proudly says that like we received NAC A++ accreditation from with a score of 3.68, which itself is a matter of proud for the university.
Apart from that, we have certain other accreditations for ICAR, ACBSP, UGC, for Distance Education Board, for technical education courses, for the architecture, for pharmacy. We have the accreditations for the various programs which say certain guidelines, rules and regulations. And yes, we are able to meet those. That is why we are having those accreditations, which itself is a matter of proud for us. Moving ahead, the certain rankings, the university is ranked by various external agencies. To speak on to one organization or one agency is WURI, that is World's University Impact Ranking. They has ranked university as second, and which is under the top IVY leagues under MIT, Harvard, Oxford University, Cambridge University. These all were the participating universities, but WURI has ranked Lovely Professional University as the second rank. Now, second, now this depends upon real impact ranking on the basis of academic exposure, research, what opportunities, what options are being provided to the students. Then for the innovations, the university has been ranked third by Atal ranking of institutions on innovation as well as the achievement, which itself is a very matter of proud for the university. It gives me immense pleasure to share that 12 out of 13 students not only represented Lovely Professional University, but they made whole India proud, not only by participating, but by winning various medals like gold, silver, and bronze. So the faces are not new to you. These are the faces which represented, which not only brought laurels to the university, but to the country, not as the individual, but as a whole team. So the glimpse is in front of you. This is the kind of sports achievements or the orientation which is being provided. Now let's discuss about what other opportunities are being or exposure is being provided. The university proudly hosted 106th Indian National Conference, Indian Science Congress, which was inaugurated by our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, where he renamed the slogan Jai Jawan, Jai Kisan, Jai Vigyan, Jai Anusandhan by prioritizing the research as of very high importance, because any country, any economy to grow, there rises the research into it. कुछ भी नया होगा तभी ग्रो कर पाएंगे हम और न्यूनेस हैज टू बी देयर दिस द फेस इज नॉट न्यू टू अस ही इज नन अदर देन नोबेल लॉरिएट फॉर पीस एंड ग्रेट स्पिरिचुअल लीडर दलाई लामा जी ही ग्रेस्ड द कॉन्वोकेशन एट एलपीयू इन दिस picture you can visualize two president of Asia's great nation they also graced the convocation. He is none other than Union Finance Corporate Affairs Minister Shri Arun Jaitley ji. He inaugurated the startup school at LPU and highlight the importance of initiating with the startups at very right age. A former Vice President of India, Shri Venkaiah Naidu ji, he also graced the convocation at LPU and interacted with the students and shared his noble thoughts as well. The face is not new. He is none other than Gaur Gopal Das ji. He is a life coach style and a motivational speaker, wherein how to lead a happy life, what all things a person should keep in mind while taking kind of a decision, all intact, because apart from the academics, apart from the academic input and the opportunities, these kind of lessons are need nowadays. And yes, we provide a platform to the individuals, to the students, to interact with such a persons of immense importance. So apart from the great leaders, the university has always welcomed the celebrities, the glimpse of whom you can see the celebrities, Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, then yes, former Captain Mahendra Singh Dhoni, he also visited, interacted with the students. So you can see various celebrities dancing, interacting with the students and giving laurels as well. So this is the glimpse where the university received Guinness World Record for the largest Bhangra dance at LP. Now I'll move on to the infrastructure which university is having. The university has amphitheaters which are used to organize Nukkar Natakas and various events. Then this is a glimpse of Indo Shanti Devi Mittal Auditorium with a seating capacity of more than 2,500 person in one go. This basically auditorium is used to organize the events of national as international repute.
So this is a glimpse of the labs, the Mac labs, where students, they sit, they do their assignments, they get the exposure, they attend their classes, and they perform and they attain various heights. This is a glimpse of the library. We have multi-storied library with 20 lakhs plus books, online databases. If you have something into your mind, some research into your mind, you have a question, we have a solution for the same. So it all depends upon if you have the facility with yourself, then only you are able to perform. So this is the academic and the research facilities which we provide. You might have heard about the Uni Mall, which is run by the students. So this is the outer view of that university mall, where you will get every single thing of your importance, from basic stationery to clothing as well to eating eateries as well, in one single roof. Now I'll take you to the inside view of the mall. So multi-storied mall is there. You can find stationery shop with all these eating grocery shops are also there. Those who are fitness freak, we have gym facilities for them. Then bowling alley is also there to bring you out from the academic monotony. We have a bowling alley. Then God forbidden if you felt sick, we have 24/7 medical facilities with us. We have the hospital running inside to provide all the solutions to any issues. We have the panel of doctors who come on rosters and meet the students in case of any kind of medical assistance is required. So glimpse of 24/7 medical bed facilities are also provided. So this is a overview or the outer view of the Uni Mall, where not many events also took place. The outside view of the Uni Mall. This is the day view of Lovely Professional University. The inner view, the lush green gardens. I would really advise you to definitely have a look, to visit the campus and visualize at your own that how the university looks like. This is the inner view of the residential facility, the entrance of the university, and this is the night view of the university in general and residential in particular. This is the outer view of indoor stadium, as we have multifarious facilities in indoor stadium. Badminton courts are there, shooting range is there, basketball range is there, basketball, sorry, courts are there, tennis range is there. We have all weather swimming pool. So it's all about whatever game you want to opt. You have it in your mind, we have it for you. So all weather swimming pool is, three swimming pools are there of Olympic size are there. I'll take you to the website where I'll explore you. I'll show you the eligibility, the fee structure of the program in which you are interested. So I'll share my screen again so that you can visualize. If you have some pen and page with you, I would really advise you to take it, because I'll be sharing very important information with you so that you can write and then you can proceed. Now, looking on to the program, you can visit lpu.in. There you need to go to admissions. You need to select the program, and then you can select theater. And we have two, BA theater as well as BPA, that is for 4 years. The differences of the academics as well as the 1 year additional is there. Now, if I talk about the BA theater, this is a 3 years program, which is equivalent to 6 semesters. Now, going ahead, we have already talked about the rankings, which university is having. NAC ranking is there, then WURI ranking is there, then IMPACT ranking, then NIRF ranking is also there. But just scrolling more, this is a program with 3 years of academic input equivalent to 6 semesters. And I'll also showcase this would be the academic input which you would be having, though the alumni also highlighted the information regarding acting, then art appreciation, body and voice training. So by looking onto the website, you can have a detailed look what academic input you would be getting. Now, further floating, the fee for this program is 50,000 per month. I'm sorry, 50,000 per semester without any scholarship, without, but we acknowledge your hard efforts and we float you the scholarship on the basis of your previous percentage, on the basis of 10 plus 2, along with the university exam. So if you appear in the exam, you come in the good cutoff, that yes, you will be getting the scholarship.
स्कॉलरशिप स्लैब वेरीज फ्रॉम 35% टू 45% डिपेंडिंग अपॉन द परफॉर्मेंस इन योर प्रीवियस क्वालिफिकेशन एज वेल एज परफॉर्मेंस इन यूनिवर्सिटी एग्जाम दैट इज नेस्ट नेशनल एंट्रेंस एंड स्कॉलरशिप टेस्ट. सो आई स्क्रॉल फॉर यू. या so you can click a snap free screenshot as well. The fee is 50,000 per semester and looking on to your percentage in 10+2 we float you the scholarship. Apart from this there is one another fee that is the examination fee which is 4500 and the examination fee is also catered. So we do have other scholarships for example on the basis of NEST which I mentioned on the basis of previous qualification. Then we have it on the basis of Common University Entrance Test. Those who have already appeared in CUET, once your result would be out, we are also floating the scholarship. Then other scholarships, financial aid is also there. But to highlight, to be very particular, we give one best scholarship out of the all the scholarships. One best would be applicable to you. Now I'm pretty sure you might be curious to know how to proceed with decision. So you need to register yourself at LPU admit portal wherein you need to sign up by writing putting your name, email ID, mobile number, gender as well as the passport. So I'll advise you to provide the accurate information. Don't put your nickname into the proper name. So whatever you credentials you are mentioning at in your 10th class, just put all those credentials only. And to highlight, today's 14th, the last day to take admission with the scholarship. As I mentioned, it varies from 35% to 45%. So 35, 40 and 45%. So the last day to take admission is 15th June. That is tomorrow. So you explore, you plan and you decide well in advance so that the academic as well as the financial benefit is given to you. So you appear in the admission and you book your admission and then you can appear in the university's exam. The dates are also mentioned. The exam would be catered either through the remotely proctored, but there are certain guidelines that you should have a good connectivity. Wi-Fi has to be there. Headphones should be there if you have all those. Otherwise, you can go ahead with test center based exam. If there is any glitch in the infrastructure, then you can go ahead with the other options as well. So on this particular page, I briefed you regarding the duration. I briefed you regarding what all fee structure would be there, what all scholarships would be there. So you can plan well and decide that how to proceed with the decision. So 35 to 45%, this is a big deal. Now, for example, if you have any query and which arises later on, we always advise not to keep your queries with yourself and get back to us. The four tabs are there. You can look on to, you can schedule a call as well. Availability, our executives would definitely call you back. Then we are available on WhatsApp as well. So you can chat with our WhatsApp assistant. Then we are available on live video counseling. I am interacting with you. One-to-one interaction would be there. One-to-one counseling would also take place. And yes, you can also have a look on LPU in your town. So you can plan your things in such a way, you can plan your decision so that you are planning it well on time and your no decision is missed. So don't wait for the last day, plan your decisions well on time. It's over from my side. Best wishes to each one of you guys. Hope to see you soon in the campus. Thank you so much, Dr. Tushinder. Can you please stop sharing your screen? Thank you. Now, once again, thanks to Dr. Toshendra, Mr. Dheeraj, and Dr. Ajay. So as we come to the end of this webinar, I want to express my deepest gratitude to our experts for sharing their valuable insights and expertise with us. Your presence, enthusiasm, and active participation have made this experience truly special. Hopefully, the attendees found this webinar to be valuable and will be able to utilize the information for better decision-making regarding your admission. If anyone wants to assess this webinar again, they can visit our website that is lpu.in or can be assessed on YouTube also. Stay connected with us for future webinars until we meet again. With the permission of my seniors, I would be signing off this webinar. Take care and goodbye. Have a beautiful day.